तुमने अपनी खांसी पूरी दिल्ली में फैलाई है। तुमने अपनी खांसी पूरी दिल्ली में फैलाई है। लगता है तुमने ही किसानों से पराली जलवाई है। दिल्ली में कूड़े के ढेरों में लगी हुई है आग। दिल्ली में कूड़े के ढेरों में लगी हुई है आग। लगता है ये आग भी तुम्हारे लोगों ने लगाई है।